एक खेत के बीच एक पुराना पेड़ खड़ा था। एक चिड़िया उस पेड़ पर अपना घोंसला बनाती है। कुछ दिनों में अंडे देती है और बच्चे निकल आते हैं। चिड़िया बहुत खुश थी। एक दिन चिड़िया दाना लेने उड़ जाती है, तभी तेज आंधी चलती है। पेड़ की एक डाल टूट जाती है। जब चिड़िया लौटती है तो घोंसला नहीं होता। चिड़िया अपने बच्चों को ढूंढने लगती है। आंधी रुक चुकी थी। चिड़िया उदास होकर नीचे बैठ जाती है। थोड़ी देर बाद बच्चे सुरक्षित मिल जाते हैं। चिड़िया खुश हो जाती है। फिर चिड़िया नया घोंसला बना लेती है। फिर चिड़िया रोने लगती है। फिर लाइक सब्सक्राइब नहीं किया।